डेली हेल्थ केयर चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, क्या आपको बार बार डकार आती है? क्या पब्लिक प्लेस में डकार लेने के बाद आप शर्म महसूस करते हैं? तो आइए हम जानते हैं कि बार बार आती हुई डकार को हम कैसे दूर करें। आइए जानते हैं कुछ उपाय। अगर देखा जाए तो पेट की शुद्धि के लिहाज से डकार आना अच्छी बात है, लेकिन जब ये चीज हद से ज्यादा बढ़ जाती है तो शर्मिंदगी का कारण बन जाती है। जब कोई इंसान खाना खाते वक्त या उसके बाद बार बार डकार लेता है तो इसका मतलब है कि उसने खाने के साथ ज्यादा मात्रा में हवा निगल ली है। लेकिन जब डकार अधिक आए तो इसके पीछे पाचन तंत्र के ऊपरी भाग में पेप्टिक अल्सर या गैस्ट्रोपरेसिस जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। जब लगातार डकार आती है तो लोग विचलित हो जाते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि इन्हें कैसे रोकें। आज हम आपकी इस समस्या से आपको निजात दिलाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं। इन उपायों के प्रयोग से आप डकार की समस्या को हमेशा के लिए अलविदा कह पाएंगे। लगातार डकार की समस्या के लिए इलायची बहुत अच्छा उपाय है। डकार आने पर इलायची डालकर गर्मा गर्म चाय बनाकर पीने से बहुत राहत मिलती है। इलायची की चाय पीने से डकार आने की समस्या से जल्द छुटकारा मिलता है। जल सिर्फ जीवन ही नहीं बल्कि बहुत सारी समस्याओं का समाधान भी है। यदि लगातार डकार आए तो थोड़ा थोड़ा करके ठंडा पानी पीजिए। ऐसा करने से जल्द डकार आना बंद हो जाएगी। सौंफ पेट से संबंधित बहुत सी समस्याओं के लिए लाभदायक होती है। इसके सेवन से पेट में वायु की शिकायत खत्म हो जाती है। सौंफ का रस और गुलाब जल बराबर मात्रा में मिलाकर पीने से हिचकी और डकार का आना रुक जाता है। आप सौंफ को चबाकर भी खा सकते हैं। धनिया न सिर्फ खाने को स्वादिष्ट बनाता है बल्कि लगातार आ रही डकार की समस्या को भी ठीक करता है। तो यदि आपको लगातार डकार आ रही है तो धनिया का एक डंठल चबा लें। जल्द ही डकार आना बंद हो जाएगा। डकार आने पर अदरक को घिसकर उसका रस या चाय में डालकर पीने से लाभदायक होता है। सिर्फ रस का स्वाद अच्छा न लगे तो इसके साथ आप शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। तो दोस्तों, अगर इन नुस्खों को अपनाने के बाद आपको डकार से छुटकारा मिलता है तो आप हमारा वीडियो लाइक करना ना भूलें। और अगर आपके जानकारी में किसी और को भी डकार की समस्या है तो आप उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।